الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صدق الله مولانا العظيم रूहानी पावरफुल वज़ायफ़ में से आज एक अहम सबक दोस्तों की नज़र करना है जो कि रमज़ान शरीफ के अंदर एक ख़ास इसम आज़म है जो कि चलते फिरते रमज़ान शरीफ़ के अंदर आप पढ़ते रहें उल अजीज हमेशा हमेशा के लिए मुश्किलात परेशानियाँ ये भी हल हो जाएंगी और परेशानी दुख टेंशन डिप्रेशन इससे हमेशा के लिए निजात मिल जाएगी दोस्तों सबसे पहली बात ज़रूर याद रखिएगा कि इंसान परेशानी इंसान पर क्यों आती है इसलिए कि कदम उठाने से पहले जो कर रहा होता है उसका अंजाम नहीं देखता उसके अंजाम पर नज़र नहीं रखता और फिर जब उसके अंजाम पर नज़र नहीं रखता तो फिर मुश्किल होती हैं जब मुश्किल आ जाए तो फिर परेशानी परेशानी से फिर डिप्रेशन टेंशन बढ़ जाती है इंसान की हालांकि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इमाम गज़ाली ने लिखा है कि शादी से पाक हो कि नबी करीम फरमाया कि मुझे तुम में से सबसे ज्यादा डर दो चीजों पर है कि मेरे उमतियों दो चीजों पर मुझे तुमसे डर लगता है एक कि तुम उम्मीद लंबी रखोगे जब तुम उम्मीदें लंबी रखोगे और दूसरी अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करने लगोगे इंसान जब अपनी ख्वाहिशात को छोड़ दे उनकी पैरवी न करे सिर्फ अपने रब रब रसूल के फरमान की इताद करें कभी भी मुश्किल परेशानियां नहीं आती ना ही डिप्रेशन का जनाब अली वो मरीज बनता है इसलिए तो इमाम गजाली लिखते हैं कि हजरत आदम सलाम ने अपने बेटे हजरत शीसलाम को पांच बातों की वसीयत फरमाई थी और हुक्म दिया था कि अपने बाद अपनी औलाद को भी इनकी वसीयत फरमाना हज़रत आदम अल्लात ने अपने बेटे हजरत शीस सलाम को पांच बातों की वसीयत फरमाई और फरमाया कि बेटा इसके बाद अपनी औलाद को भी वसीयत फरमाना उनमें से सबसे पहली चीज़ क्या थी फरमाया कि अपनी औलाद को कह देना कि दुनिया पर मतमइन होकर ना बैठ जाना दुनिया पर मुतमईन ना हो जाना इसलिए कि जन्नत जो बाकी रहने वाली चीज है ना उसकी तरफ भी जहन रखना अपना यह दुनिया तो मिट जाएगी जो बाकी रहने वाली चीज जन्नत है उस पर मुतमीन हो जाओ और फरमाया कि दूसरी चीज अपने औलाद से कहना अपनी औरतों की ख्हशात पर चल कर काम न करना औरतों की ख्वाहत पर चल कर काम न करना एक बात ज़रूर याद रखिएगा क्योंकि औरत एक महकूम है औरत महकूम होती है इस्लाम के अंदर और बेचारी नाकिसल होती है इसलिए तो ज़्यादा धक्के खाती है इसको हाँ इसकी कोई जनाब अली पुरसान हाल नहीं होता कि जब बार बार धक्के खा दी है बार बार दुख लेती है तो अपनी औरतों की ख्वाहिशात पर चल कर काम न करना इसलिए कि हजरत आदम सलाम ने फरमाया कि मैं अपनी बीवी की ख्वाहिश पर अमल किया मैंने अपनी बीवी की ख्वाहिश पर अमल किया था और दरख्त का फल का तो मुझे निदामत उठानी पड़ी और तीसरी बात आपने फरमाया कि तीसरी बात यह नसीहत करना कि उन अपनी औलाद से कहना जो काम करना चाहो उस काम के अंजाम पर भी नजर रखना जो काम तुम करना चाहते हो उस काम के अंजाम पर नजर रखना ताकि तुम्हें दुख ना उठाना पड़े दुख ना पहुंचे और चौथी नसीहत जो आपने फरमाई अपने बेटे को हजरत आदम सलाम ने हजरत शीसम को कि अपनी औलाद को आगे वसीयत करना नसीहत करना चौथी बात कि अगर तुम्हारे दिलू में किसी चीज का खटखटा पैदा हो जाए यार पता नहीं ये काम करूं या ना करूं करूं या न करूं फरमाया कि उससे बचो कि फरमाया कि जब मैंने जन्नत के अंदर फल खाया था तो मेरे दिल के अंदर ये खटखटा हुआ था लेकिन मैंने परवाह नहीं की थी आ, उस खटखटे की आखिर मुझे निदामत उठाना पड़ी और पांचवी नसीहत आपने फरमाई कि जो भी बात करो तो हर बात में मशवरा कर लेना मशवरा कर लेना मशवरा करना वैसे भी सुनाते मुबारक है अपने भाई से मशवरा कर लो वालदेन से मशवरा कर लो दोस्त से मशवरा कर लो अगर कोई भी नहीं मिला अकेले बैठकर दना लोग कहते हैं कि दीवार से मशवरा करो हालांकि दीवार बोलती तो नहीं है लेकिन इसलिए कहते हैं कि मशवरा लाजमी है हजरत आदम आदमत ने फरमाया कि हर बात पर मशवरा कर लेना इसलिए कि अगर मैंने फरिश्तों से मशवरा किया होता ना तो ये आफत मुझ पर ना आती तो दोस्त बात यह है कि जब इंसान लंबी उम्मीदों में लग, लग जाता है और ख्वाहिशात की पैरवी करने लग जाता है फिर जनाबली जब मुश्किल आती हैं डिश डिप्रेशन का मरीज बन जाता है सोच सोच में लगा रहता है हर वक्त तो आज के इस सबक के अंदर मैं एक ऐसा खास दो लफज बताने लगा हूं कि आप चलते फिरते उठते बैठते रमजान शरीफ के अंदर सिर्फ ये दो लफज पढ़ते रहो मैं हूं तो हमेशा हमेशा के लिए परेशानी से निजात मिल जाएगी हमेशा हमेशा के लिए डिप्रेशन से निजात मिल जाएगी हमेशा हमेशा के लिए दुख तकलीफों से निजात मिल जाएगी इन शरीका कार है नमाज की पाबंदी लाजमी करनी है सबसे पहले नमाज की पाबंदी लाजमी करें और हर नमाज के बाद ग्यारह मरतबा कलमा अच्छा तयबा और ग्यारह मरतबा दरुद पाग यह अशद जरूरी है और दूसरा अपने तमाम गुनाहों से तोबा करें और आइंदा गुनाह न करने का पुख्ता आजम करें कि गुना गुनाहों से इंसान जब तोबा करता है तो दिल को सुकून मिलता है इंसान से मुश्किल दूर होती हैं तमाम गुनाहों से तोबा करें और आइंदा गुना न करने का पुख्ता आजम करें और जहां तक जितना हो सके कम अज कम दो रकू कुरान पा के तिलावत के लाजमी करें रोजाना के बिना पे नमाज फजर के बाद के जब नमाज फजर के बाद तुम तिलावत करोगे सारा दिन अच्छा गुजरता है क्योंकि मेरे नबी का फरमान है मुबारक है और कुरान करीम की तिलावत करने के बाद तुम जो भी दुआ मांगोगे दुआ कबूल होती है और चौथा काम यह करना है कि सदका खैरा लाजमी करें रमजान शरीफ के अंदर जक़ात अदा करें सदका खैरात करें कि ये मुश्किल को दूर करने के लिए बहुत ही एक आम रास्ता होता है सदके का मैं गारंटी से कहता हूँ और हकीकत बात कह रहा हूँ और मेरे खुद से तजर्बे से भी गुजरा है कई दोस्त अहबाब ऐसे हैं कि जिन्होंने मुझे काम के लिए कहा और मैंने उससे उनसे एक बात की ठीक है यार काम आपका हो जाएगा सदका कार डालो Allah के घर का काम हो रहा है इस काम में हिस्सा डाल लो मैं कसमिया तौर कह रहा हूं, उन्होंने दिल खोल कर कसम किया है और मौला करीम ने ऐसा कदम फरमाया है कि तीसरे से चौथे दिन ही काम हो गए उनके दोस्तों सदका एक ऐसी चीज होती है कि इंसान की मुश्किल दूर करती है हर काम में इंसान के लिए आसानी बन जाती है कोशिश करें जक़ात के लिहाज से सदका खैरात के लिहाज से अपने इस इदारे के साथ खसूस ताउन फरमाएँ कि यहाँ पर एक तो मुसाफिर तलबा रोज़े अफ्तार रफ्त, भी करते हैं रोज़े रखते भी हैं और फिर मस्जिद का काम भी है उसके अंदर पंखे लगने वाले हैं और चटई की ज़रूरत है सफ़ों की ज़रूरत है दरसगाह का, का काम अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ सीमठ की ज़रूरत है सरिया की ज़रूरत है यानी काफ़ी सारे मामल ऐसे हैं कि ऐसी चीज है कि जो सिर्फ मदार का जो सदका होता है फितर, फितर के से आपने इस इधारे के साथ उल मौला करीम इसी नेकी के काम के सदका करम नवाजी फरमाएगा इन शजीज आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे अलाइड बैंक अकाउंट जाज कैश अकाउंट ईजी पैसा अकाउंट और यू बी एल बैंक अकाउंट भी आपको नजर आ रहा होगा कोशिश फरमाए कि इस मुकदस काम के अंदर जितना हो सके अगरचि थोड़ा ही क्यों ना हो थोड़ा सा भी आप हिस्सा डालेंगे ना तो कब्र के अंदर जाएंगे जब इसका सवाब देखेंगे वहां पछतावा होगा काश के पूरी जिंदगी की जमा पूंजी इस रास्ते पे लगा देता हदीस से पाक में आता है कि जो दीन के तालब इल्म पर एक रुपया खर्च करता है मौला करीम ओहद पहाड़ के बराबर सवाबता फरमाता है और एक हदीस से पाक में आता है कि जो दुनिया में रहकर कुरान की हिफाजत करता है मौला करीम कब्र के अंदर जहन्नम की आग से उसको महफूज फरमाएगा तो दोस्तों कोशिश फरमाएं जितना हो सके इस मुकद्दस काम में अपना लाजमी हिस्सा डालें और चलते हैं आज के इस वजीफे की तरफ इन शराय के साथ पहले इन शराय पर अमल कर लेना और फिर इस वजीफे को पढ़ना शुरू कर दे जितने भी रमजान के दिन बकाया रह गए आप चलते फिरते उठते बैठते सिर्फ ये दो लफज पढ़ते रहे सबसे पहले ग्यारह मरतबा दुरुद पाक पढ़ना जब शुरू करने लगे चलते फिरते वजू हो या ना हो आप इन दो लफ्जों को पढ़ सकते हैं दो लफ्जों को पढ़ सकते चलते फिरते उठते बैठते वह दो लफज क्या है या हय्यू या कयूम या हयू या क्यूम उठते बैठते चलते फिरते सिर्फ इन दो लफ्ज़ों को पढ़ते पढ़ते रहें हाँ जब वक्फा नमाज का करना पड़ जाए या खाने का वक्फा करना पड़ जाए उस वक्त अपने हाथों पर फूंक मार के अपने पूरे जिस्म पर हाथ फेर देने और फिर खाना खा लें या नमाज पढ़ लें फिर वैसे फ्री चलते फिरते फिर इनको पढ़ना शुरू कर दें इन शह रमजान शरीफ के अंदर रोजे की हालत के अंदर आप इन दो लफ्जों को पढ़ते जाएंगे इन हर किस्म की मुश्किल दूर होती जाएगी इनशालाजीज मौला करीम दीन मतीन की समझ अता फरमाए